का से कमल, खा से खरगोश, गा से गमला, घा से घर, अंगा खाली, चा से चम्मच, छा से छतरी, जा से जलेबी, झा से झाड़ू, इया खाली, टा से टोपी, ठा से ठेला, डा से डलिया, ढा से ढक्कन, आड़ा खाली, ता से तोता, था से थर्मस, दा से दही, धा से धनिया, ना से नमक, पा से प्याज, फा से फूल, बा से बाग, भा से भालू, मा से मछली, या से यज्ञ, रा से रथ, ला से लालटेन, बा से बक, सा से सलजम, खा से खटकोण, सा शरीफा, हा से हल, छ से क्षत्रिय, त्र से त्रिशूल, क्या से ज्ञानी।